हेलो फ्रेंड, आई एम डॉक्टर हर्षद रावल, एमडी होम्योपैथ्स, और मेरी चैनल में आपका स्वागत है। मित्रों, लास्ट वीक में हमने 3-4 जो वीडियो बनाया है कानों के लिए। कान में जो दर्द होता है, कान में पेन होता है, आवाज़ आता है, इसमें कोई डिस्चार्ज आ जाता है, और कोई भी कान में डिफॉर्मिटी हो, हियरिंग लॉस के लिए होम्योपैथिक इज़ द बेस्ट मेडिसिन। तो मैं मेरी ये डिस्क्रिप्शन में भी आपको डालता हूँ कि कौन सा ये होम्योपैथिक के जो ईयर के कानों के लिए होम्योपैथिक ट्रीटमेंट है। तो आप नीचे लिंक में जाके आप इसके एजुकेशन ले सकते हैं। मित्रों, आज का जो वीडियो है हमारा कानों में वैक्स आ जाता है, जिसको मैल बोलते हैं गुजराती में, वैक्स हो जाता है। तो इसके ज़रिए भी हमको सुनाने में तकलीफ़ पड़ता है। तो ये जो वैक्स की क्या ट्रीटमेंट है, क्या होम मेडिसिन है, और ये वैक्स को निकालने का कौन सा तरीका है जो मेडिकल साइंटिफिक वे, इसको ये वीडियो में हम चर्चा करेंगे। मित्रों, जो हमारा जो ईयर है इज़ अ इम्पोर्टेंट ऑर्गन। तो हम किसके साथ बात करते हैं तो ये जो हमारा मुंह में से जो आवाज़ आता है ये वेव्स थ्रू हमारा कानों में जाता है। कान में मिडल ईयर में जाके एक अंदर टिम्पेनिक मेम्ब्रेन्स होता है, इसके साथ छोटे छोटे बोन्स होते हैं। ये बोन्स हमारा जो जैसे वेव्स होता है, तरंग होता है, ये टिम्पेनिक मेम्ब्रेन्स मीन पर्दे पर अथड़ाता है, और ये जो अंदर का जो हड्डी होता है वो एनालिसिस करता है। इसके साथ हमारा ज्ञान तंतु उसके साथ अटैचमेंट होता है, ये ब्रेन पर जाता है और एनालिसिस करता है कि हमने क्या बोला। तो ऐसी तरह हम एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो इसी तरह हम एक दूसरे को आवाज़ सुन सकते हैं। पर कई बार कान में वैक्स आ जाता है, मैल आ जाता है। इसका क्या कारण होता है कि कई बार हम इतने पॉल्यूशन में रहते हैं, धूल में रहते हैं, डस्ट में रहते हैं, सेपट होता है, हम स्नान करते हैं तो पानी जाता है अंदर, जो शैम्पू भी जाता है, कई बार डस्ट भी जाता है। तो ये अंदर कलेक्ट होता है, क्योंकि हमने जो बताया हुआ है जो कानों की रचना में, तो एक्सटर्नल कान है, मिडल कान है एंड ईयर एंडिंग कान है। तो जो मिडल कान में जो हमारा जो बाहर का वातावरण का जो डस्टिंग है, ऑयली चीज़ है, हमारा जो बालों में ऑयल डालते हैं या बालों में हम वॉश करते हैं तो अंदर फिनोलिक कंटेंट चला जाता है, और बाहर हम अच्छी तरह कान साफ नहीं करते तो धीरे धीरे इसमें एक वैक्स होता है। ये चिकास जैसा एक मटेरियल है, ये कानों के मिडल लेयर में एक कोटिंग बना देता है। ये धीरे धीरे इतना बड़ा हो जाता है तो कई बार कान में जो हमारा वेव्स होता है प्रॉपर नहीं जाता है और कान में सुनाई नहीं दे रहा है। तो इसका भी कॉज होता है, जैसे अंदर कान में ज़्यादातर वैक्स हो जाता है, लॉन्ग टर्म रहता है तो कान में दुखता है, कान में सड़ापन हो जाता है, कान में रसी भी आ जाता है। और इसके ज़रिए भी जो हमारा जो पर्दा होता है वेरी सेंसिटिव होता है, इसके साथ भी जो अटैचमेंट होता है तो कान में रसी आने की भी संभावना होती है, और कान में परफोरेशन ड्रम भी होने की संभावना रहती है। तो मित्रों, ये जो वैक्स होता है ये इतना थिक होता है तो उसका निकालना मुश्किल हो जाता है। तो हम क्या करते हैं, एक बार नीडल डाल देते हैं, ईयरबड डाल देते हैं, थोड़ा टाइम तो वो अपर लेयर निकल जाता है, पर वो डीप सीटेड कई बार नहीं निकलने का होता है। तो इसके ज़रिए आपको क्या करने का है, तो कानों में कुछ डालने का नहीं है, पर एक आपको H2O2 जो मार्केट में मिलता है उसको वो पैराफिन वैक्स डिज़ोल्व करने का जो लिक्विड होता है, हाइड्रोजन पेरोक्साइड बोलते हैं। ये हाइड्रोजन पेरोक्साइड आपको लेने का है एक छोटी वाडकी में, इसमें 20-25 ड्रॉप लो और इसमें थोड़ा डिस्टिल्ड वाटर डाल दो और 2-3 बूंद कान में डाल के एक साइड में आप थोड़े टाइम वेट करो तो इसमें से बबल निकलेगा। ये बबल क्या करता है, आजू बाजू में जो वैक्स होता है ये भी उसको डस्टिंग साफ कर देता है और धीरे धीरे अंदर से मवाद निकाल देता है। तो ये सबसे पहला और इजी तरीका है। कान में कोई डालने से, कान की जो अंदर की रचना है बहुत सेंसिटिव है, तो आपको कान के पर्दे में डैमेज होने की भी संभावना रहती है। तो बी केयरफुल। जब भी पर्टिकुलर बच्चों का कान भी ईयर जो बार बार वो कान में सर्दी होता है, उसको पेन होता है, तो कई बार माँ उसको ईयरबड ला के उसको करता है, पर कई बार डीप पेनेटिंग होने से कई बार उसका जो पर्दे में भी इंजरी होने की संभावना रहती है, ब्लीडिंग होने की भी संभावना रहती है। कई बार परफोरेशन इन ड्रम जो पर्दा होता है काना बन जाता है, तो इसका कॉम्प्लिकेशन में बैरास होने की संभावना रहती है। तो एक हाइड्रोजन पेरोक्साइड नाम का लिक्विड मार्केट में मिलता है, तो 2-2 ड्रॉप्स 3-3 ड्रॉप्स कोई भी लिक्विड में मिक्स करके डाल के वैक्स को आप
एनहेंस कर सकते हैं और ऐसी तरह साफ कर सकते हैं। कई बार मिनरल वाटर भी मिलता है, तो मिनरल वाटर भी 2-2 ड्रॉप्स डालोगे तो तुम्हारा कान में जो भी मवाद का है या रस्सी का ड्राइनेस है, कोई एंटीबायोटिक लेने के बाद जो रस्सी सूख जाती है और कान में वैक्स हो जाता है, या आपका कोई एक्सटर्नल जो पॉल्यूशन की वजह से कान में धूल मिट्टी जाती है, तो ये डिज़ोल्व करती है। मित्रों, होम मेडिसिन में आपको क्या करने का है, तो तल का तेल लेने का है। 20 ग्राम तल का तेल लो और इसमें से 2-3 जो लहसुन की कली होती है और अजमा को उसको पीस लो, 2-3 पीस लेके, और उसको थोड़ा गर्म करने का है। गर्म करने के बाद ये फिल्टर कर दो कपड़े से और एक बॉटल में डाल दो। 2-2 ड्रॉप डालने से भी तुम्हारा जो कान में पेन होता है, कान में वैक्स आता है, या कान में दुखता हो, या कान में कोई बजता हो और विजलिंग साउंड आता है, तो ये बहुत आराम करता है। ये घर का नुस्खा है, आप करो तो आपको शॉर्ट कान में, या छोटे बच्चों में आप करो तो कान में राहत आ सकती है, क्योंकि ठंडी की ऋतु में कान के कई रोग होने की संभावना रहती है। पर्टिकुलर बच्चों में कान में जैसे पवन आता है तो यही प्रॉब्लम होने की संभावना रहती है, और बच्चों को कान का भी दुखने का प्रॉब्लम रहता है। तो आपको होम मेडिसिन वही करने का है। और इसमें होम्योपैथिक की मैं 5 मेडिसिन बताता हूँ, ये आप इसका भी यूज़ कीजिए। तो सबसे पहले म्यूलर ऑयल आता है, तो म्यूलर ऑयल मार्केट में SBL कंपनी का ला के 2-2 ड्रॉप डालोगे तो कान का जो वैक्स होता है ये डिज़ोल्व कर देगा, और ये कान में भी कोई भी कंप्लेन हो, पेन होता है, ईयर होता है, डिस्चार्ज होता है, वो ठीक कर सकता है। सेकेंड थिंग, बच्चों में कान में दुखाव होता है और वैक्स ज़्यादा निकलता है बच्चों को, तो कैमोमिला 30 होम्योपैथिक में मेडिसिन है। कई बार बच्चों में क्या होता है, जो फीड करते हैं, कई बार बच्चों के माँ का जो स्तनपान करता है, तो थोड़ा कई बार जो उसका ये मदर मिल्क होता है कानों में चला जाता है, माँ को भी मालूम नहीं होता है, बच्चे तो छोटे होते हैं, पर बार बार होने की संभावना की वजह से कान में ये जो मदर मिल्क होता है ये कई बार सॉलिड मास कंटेंट में कन्वर्ट हो जाता है और ये कोई वैक्स बना देता है। तो बच्चों में भी मैंने जो बताया कि हाइड्रोजन पेरोक्साइड का 10 ड्रॉप्स के सामने 15 ड्रॉप्स जो वाटर होता है, डिस्टिल वाटर या मिनरल वाटर होता है, डाल के मिक्स करके एक ड्रॉप बच्चों को डालना चाहिए। और साथ में कैमोमिला लेने से बच्चों का जो पेन होता है, बच्चा कान में वारंवार हाथ ले जाता है, बच्चे को दर्द होता है और चीज़ निकल जाती है, तो कैमोमिला 30 इज़ अ ग्रेट मेडिसिन। इट इज़ एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटी पेन किलर है और एंटीबायोटिक का भी काम कर सकता है। मित्रों, 3rd नंबर की दवा है पल्सेटिला। जो बड़े लोग होते हैं और कान में ज़्यादा वैक्स आ जाता है, बार बार ही ईयरबड डालता है तो भी वैक्स निकलता नहीं है, कान में अंगुली से वो साफ करता है, इज़ आर बैड थिंग, पर ऐसे करना नहीं चाहिए। पर लोग करते हैं, डॉक्टर के पास नहीं जाते और ऐसा तरह उनको जो वैक्स का प्रॉब्लम रहता है और बार बार सर्दी जुकाम का उनको अटैक आता है, साइनस का प्रॉब्लम हो, गला बैठ जाता हो, ऐसी कंडीशन आपको लगे तो पल्सेटिला हिज दवा इज़ अ ग्रेट मेडिसिन। आपको पल्सेटिला 30 पोटेंसी में 2 से 3 महीना लेने से कान का कोई भी प्रॉब्लम होता है तो मोटा मोटी ये दवा बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको यूज़ करना चाहिए। 4th नंबर की जो दवा है सिलिशिया। सिलिशिया इज़ अ ग्रेट मेडिसिन। सिलिशिया कान में कोई मवाद के कारण रस्सी आती है और वैक्स बन जाता है, ऐसे थिक वैक्स होता है, क्रॉनिक वैक्स होता है, पर्दे के साथ चौंट ज़्यादा होता है, तो उसको निकालने को ट्राई करता है तो परफोरेशन ड्रम होने की संभावना रहती है, कई बार पत्थर जितना हार्ड हो जाता है, डिज़ोल्व नहीं हो जाता है। तो हमारी जो सिलिशिया है दवा इज़ अ ग्रेट मेडिसिन, इट इज़ अ एंटी वैक्स मेडिसिन भी बोला गया है। कान का में रस्सी आता है, कान में पेन आता है, कान में इन्फ्लेमेशन हो जाता है, कान में कोई भी प्रकार के जो अंदर आवाज़ आते हैं, तो सिलिशिया इज़ अ ग्रेट थिंग। सिलिशिया आपको 30 पोटेंसी में लेने का है, 2 से 3 महीना लोगे तो सिलिशिया सपुरेशन हो कान में या मिडल ईयर में वैक्स भी जमा हुआ हो तो ये अच्छी तरह क्योर करता है और लाइफ लॉन्ग दर्दी को ठीक कर सकता है। मित्र, लास्ट एंड बेस्ट मेडिसिन है हेपार सल्फ। हेपार सल्फ आपको 1 पोटेंसी में लेने का है, हफ्ते में 1 बार लेने का है। ये भी हेपार सल्फ में कई बार राइट एंड लेफ्ट में पेन जाता है, कई बार डेफनेस हो जाता है, कई बार अंदर दर्दी को पोस्ट ऑपरेटिव के बाद भी अंदर मवाद आता है, रस्सी आ जाती है और वैक्स कलेक्शंस होता है। तो पोस्ट सर्जिकल के बाद कोई भी कान का प्रॉब्लम रहता है तो हेपार सल्फ 1 ml यूज़ करना चाहिए। नॉर्मल दर्दी जो मेडिसिन है ये बड़े लोगों में जो 10 साल के बड़े लोग होते हैं, पोस्ट ऑपरेशन के बाद भी उनको प्रॉब्लम रहता है, तो आपको 1 ml पोटेंसी में
ऑल्टरनेट डे यूज़ करने का है। इसके साथ काली मूर 6X होम्योपैथिक दवा यूज़ करने से, ये 2 दवा का कॉम्बिनेशन मेरे 35 साल में कई पेशेंट को ठीक किया है, तो आप भी ले सकते हैं। सपोज़ कोई भी कान के प्रॉब्लम आपको सेल्फ क्योर्ड से नहीं क्योर्ड होते हैं, तो आप कोई नज़दीक के अच्छे होम्योपैथ के पास जाके या हमारा सेंटर में आके भी हमारे साथ आपका जो भी रोग है कानों के बारे में, कोई भी हियरिंग लॉस है और जो कान में मवाद आता है, आवाज़ आता है, कान में दुखता है, कान में इन्फ्लेमेशन हो जाता है, वैक्स हो जाता है, तो होम्योपैथी इज़ अ ग्रेट मेडिसिन। हम आपको हमारे स्टाफ से आपको मदद लेके आपका जो रोग है हमको क्योर करेंगे और आप रोग मुक्त हो सकते हैं। मित्रों, मेरा ये वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, साथ में सब्सक्राइब भी कीजिए और बताए हुआ घंटी को बेल दबा के जब भी हमारा नया कोई वीडियो आए तो आपको नोटिफिकेशन मिलेगा और आपको नए वीडियो प्राप्त कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।